Hi guys, I hope आप सब ठीक हो and I really wanted to tell you quickly about this really cool and interesting app जहां आप घर बैठे बैठे डिजिटल गोल्ड में इन्वेस्ट कर सकते हो थ्रू अपस्टॉक्स गोल्ड ऐप। इसमें 99.9% 24 कैरेट प्योर गोल्ड मिलता है एंड ये सेफ भी है क्योंकि ये लोग हमारा गोल्ड 100% सेफ वॉल्ट्स में रखते हैं। पता है सबसे बेस्ट चीज़ क्या है कि यहाँ पे हमें कोई मेकिंग चार्जेस नहीं देने हैं, जिस 3% GST देना है एंड दैट्स इट। ऑल्सो आप 1 रुपी में भी अपनी इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हो। सो दिस इज़ इंडियाज़ वन ऑफ द मोस्ट लार्जेस्ट इन्वेस्टमेंट प्लेटफॉर्म। इनफैक्ट यहाँ पे 3 मिलियन से भी ज़्यादा यूजर्स हैं एंड आप कभी भी गोल्ड बेच और ख़रीद सकते हो, वो भी लाइव मार्केट प्राइस पर। इज़न्ट दैट कूल? So you can easily open your account here for free and successful sign up के बाद आपको 51 rupees का free e-gold मिलता है। So go and check out my story, swipe up to the link, open your account.